تو ان کی لڑائیوں میں، چونکہ وہ عرب جاہلیت کا زمانہ تھا،
عربی میں اشعار کے ذریعے ایک دوسرے قبیلے سے کچھ نہ کچھ چھیڑ چھاڑ کرتے رہتے ہیں. آج جس طریقے سے اس وقت میڈیا ہے اس وقت کا میڈیا عربی زبان میں اور عرب لوگوں میں شعر و شاعری, تو اس شعر و شاعری کے ذریعے اب ان نے ایک یہودی تھا مدینہ منورہ میں سماس, اس کی عادت تھی کہ جب اوس اور حضرت کے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ایک مجلس میں اور آپس میں کوئی لڑائی اور کوئی دشمنی نہیں, لڑائی تو ہوتی ہے ایک گاؤں ہوتا ہے لوگ سب ایک ساتھ بیٹھتے ہیں, پھر یہ ایسا کرتا کہ جب اوس اور حضرت کے دونوں ملے جلے لوگ ہوتے تو کچھ اشعار قبیلے اوس نے جو حضرت کے خلاف کہے ہوں اس کو چھیڑ دیتا تھا, کبھی الٹا کرتا. اس طریقے سے ان دونوں قبیلوں میں جب یہ پرانے اشعار آتے اور ان اشعار میں یہ قبیلہ دوسرے قبیلے پر اپنی بہادری کا اظہار کرتا, ہم نے تمہارے آدمیوں کو ایسے مارا تمہارے ساتھ ہم نے ایسا ظلم کیا, دوسرا قبیلہ بھی اس طرح ذکر کرتا. آپس میں یہ اس طرح کی جو پرانی لڑائیاں ہوتی تھی ان لڑائیوں کو یہ یہودی مدینہ منورہ میں چھیڑتے رہتے تھے تاکہ کسی طریقے سے مدینہ کے یہ دونوں قبیلے آپس میں لڑتے رہے اور ہم ان سے فائدہ اٹھاتے رہے. یہ ایک پالیسی تھی انٹرنیشنل یہودیوں کی اس وقت بھی اور آج بھی, اس کے ذریعے ان دونوں قبیلوں کو لڑاتے رہے. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ مدینہ منورہ کے یہ دونوں خاندان لڑتے لڑتے ان میں بہت سارے جو سردار تھے وہ سب مارے گئے اور اب یہ پورے کے پورے یہ دونوں خاندان بغیر سردار کے بغیر قبیلے کے امیر کے بغیر سمجھدار لوگوں کے رہ گئے. اب آپس میں یہ پریشان تھے, اتفاق یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے دو سال پہلے مدینہ منورہ کی ان انصار کو حج کے اندر بھیجا اور جب وہ حج میں گئے اور ان کو پتا چلا کہ ایک شخص نے نبوت کا اعلان کیا ہے تو ان کے دل میں بات آئی کہ یہ وہی نبی تو نہیں ہے جن کے متعلق یہودی ہم سے کہتے ہیں, اس لیے وہ آگے بڑھ جائے اس سے پہلے پہلے ہم ان کے پاس جائیں اور ان کی بات کریں, اور چونکہ مدینہ سردار سے خالی ہے اس لیے ان کو ہم اپنے یہاں بلا بھی لائے. یہ اس طریقے کی آہستہ آہستہ دو سالوں میں تیاریاں ہوئی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرات انصار نے جن کے دونوں قبیلے کے افراد تھے اور اس کے بھی تھے حضرت کے بھی تھے, ان دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ مدینہ منورہ تشریف لائیے اور آپ کے آدمی بھی تھے, چنانچہ حضرت مصعب بن عمیر اور دیگر صحابہ کو حضور نے بھیجا اور وہاں انہوں نے مدینہ میں اسلام پھیلایا, تعلیم تبلیغ یہ ساری چیزیں مدینہ منورہ میں ہوئی. اور اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے تو مدینہ منورہ بہت بڑا حصہ اس کا ایمان اور ہدایت سے بھرا ہوا. اب یہ جو مدینہ منورہ کے اندر جس وقت یہ مسئلہ پیش آ رہا تھا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لے جا رہے ہیں, اس موقع پر مدینہ چونکہ بغیر سردار کے تھا تو اوس اور حضرت والوں نے آپس میں یہ سوچا تھا کہ کسی کو بڑا ہمارا بنایا جائے تاکہ اس کی رہنمائی میں ہم لوگ چلیں. اب دونوں قبیلے لڑتے لڑتے عزیز آ چکے, عبداللہ ابن ابی نام کا ایک شخص تھا, ان لوگوں نے یہ بڑا سردار تھا, مالدار بھی تھا, بہت ساری سرداری کی جو ظاہری علامتیں اور صفات ہونی چاہیے وہ اس میں تھی, تو ان لوگوں نے اس کو اپنا سردار متعین کر دیا اور مدینہ ہی میں ایک یہودی کے یہاں اس کے لیے سونے کا تاج بنانے کے لیے بھیج دیا گیا. یہ حالات کو مدینہ منورہ کے برسوں سے جو پریشانی کے تھے اس کی روشنی میں ادھر یہاں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک کی طرف سے ہجرت کا حکم ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت کر کے تسلیم لے گئے. تو اب یہ ہوا کہ عبداللہ ابن ابی جس کو انہوں نے سردار بنایا تھا جس کی سرداری خطرے میں آ گئی, اس لیے کہ دونوں قبیلے والے ایمان لے آئے تھے اور اب یہ عبداللہ کو اپنا سردار بنانا نہیں چاہتے تھے, یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ماتحت اپنے آپ کو رکھتے تھے اور چونکہ شریعت کے احکام مسائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے وحی کے ذریعے نازل ہو رہے تھے. تو اب یہ ہوا کہ اس شخص کی اپنی بنی بنائی چودراہٹ جا رہی تھی, تو اس نے یہ سوچا کہ اب کیا کیا جائے, لوگوں نے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کا امیر سب نے متفق بنا لیا, یہ اندر کا جو حسد ہے اس کے لیے تھا اس حسد نے اس کو بے چین کر دیا. غزوہ بدر تک تو یہ کھل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا تھا اور کھل کر اپنے آپ کو مشرک کافر کہتا تھا, اس وقت تک یہ اپنے آپ کو ایمان والا ظاہر نہیں کر رہا. جب غزوہ بدر میں اللہ پاک نے جسے میں نے کل عرض کیا مشرکین کی یوم الفرقان جس کو قرآن نے کہا, ایک بڑی جماعت کو اللہ تبارک نے جو سردار تھے قبیلے کے بڑے مالدار لوگ تھے ان سب کو جب اللہ پاک نے غزوہ بدر میں ختم کیا تو اب عبداللہ ابن ابی نے اور اس کے آدمیوں نے مدینہ میں دیکھ لیا کہ یہ مسلمان جن کو ہم سمجھتے تھے کہ یہ وقتی اور عارضی لوگ ہیں لیکن اب یہ مقابلہ کر رہے ہیں مکہ مکرمہ کے قریش کے سرداروں سے اور سب کو ختم کر دیا, اب یہ بڑی طاقت اور قوت ہے, اب ان کا مقابلہ نہیں ہو سکتا, اس لیے اب ظاہر میں اسلام قبول کر لیا جائے اور اندر سے اسلام کو نقصان پہنچانے کی ساری کوششیں کی جائیں.
ये पूरे प्लान के जरिए अब्दुल्ला और उसके आदमियों ने ये काम शुरू किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे पहले उसने बहुत सी मरतबा सताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जा रहे थे और आप लोगों को हिदायत और दीन की बातें करते थे, तो उसने ये कहा कि छोड़ दीजिए यहाँ बात करें, आप अपने घर में और अपने आदमियों में बात की। वहाँ मुसलमानों की जमात भी नहीं, उन्होंने कहा नहीं अल्लाह के रसूल आप हमें बात कीजिए दीन की। इस तरीके से गुफ्तगु में इख्तलाफ हो, उसने कुछ जुमले भी कहे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के खिलाफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे हजरत साद इब्न उबादा जो इसी के कबीले के बड़े सरदार थे, उनकी ईमानदारी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां जाकर बात रखी, तो वहां हजरत हुसैन इब्न हुजैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हजरत साद के रिश्तेदार ये बैठे हुए थे। इन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात यह है कि आपकी तशरीफ आओगी से पहले हम लोगों ने इसको अपना अमीर बना लिया था, इसके लिए यहूदियों के यहाँ ताज बनाया जा रहा था, तो इसको पहनाया जाता और शानदार तरीके से उसको मदीना का बादशाह बनाया जाता। लेकिन अल्लाह पाक ने आपको और सहाबा किराम को भेजा मक्का के मुहाजिरीन को। अब मसला दूसरा हो गया है, इसलिए ये अगर कुछ करता है तो आप उसकी फिक्र न करें, ये बेचारा जला बुना है इसलिए कुछ न कुछ हरकतें करता रहे, आप इसकी परवाह न करें, हम मुखलिस सहाबा आपके साथ। इस तरीके से मदीना मुनव्वरा में ये मुनाफिकीन जब तक गज़वे बद्र नहीं हुआ वहां तक तो खुलकर आए, और गज़वे बद्र के बाद जाहिर में ईमान ले आए। अब्दुल्ला ने अपने आदमियों को कहा कि अब सब ईमान ले आओ जाहिर में, और अंदर से मुसलमानों को परेशान किया। ये एक ऐसा तबका है, अल्लाह पाक ने पांचवें पारे में फरमाया इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफली मिनन्नार, मुश्रिकीन भी जहन्नम में जाएंगे मुनाफिकीन भी जाएंगे, लेकिन मुनाफिकीन के मुताबिक कुरान ने फरमाया कि दर्किल असफली मिनन्नार, जहन्नम के बिल्कुल निचले तबके इंतहाई खतरनाक गदावरी को अजाब होगा, इसलिए कि ये जाहिर में अपने आप को मुसलमान कर रहे हैं और अंदर से इस्लाम और मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। कल हमारी तरावी का एक बड़ा हिस्सा मुनाफिकीन की इन बुराइयों में ही अकीली रकात में गुजरा। अल्लाह पाक ने उसी में फरमाया अल मुनाफिकून वल मुनाफिकात बअदुहुम, ये मुनाफिकीन एक दूसरे के साथ लगे हुए क्या करते हैं, यअमुरून बिल मुनकर, बुरी चीजों का हुक्म देते हैं और अच्छी और भली बातों से लोगों को रोकते हैं। अल्लाह पाक ने ये मुनाफिकीन की अलामत बताई। जब सहाबा किराम मेहनत मजदूरी करते और अल्लाह की राह में सखावत करते, मालदार सहाबी अगर कोई बड़ी चीज देता तो भी मुनाफिकीन एतराज करते, अल्लज़ीन यलमिज़ून अल-मुत्तफ़िन मिनल मुमिनीन फिस सदक़ा वल्लज़ीन ला यजिदून जुहदहुम इल्ला जुहदहुम, और जो गरीब सहाबी होते ये बेचारे एक खजूर आधा खजूर अल्लाह की राह में सदका करते, तो ये कहते कि मालदार सहाबी दे रहा है ये रियाकारी और दिखलावे के लिए दे रहे हैं, और गरीब बेचारा दे रहा है तो कहा अल्लाह को इसके आधी खजूर की क्या जरूरत। इस तरीके से मुसलमानों के सदका और मुसलमानों के इस तरह अल्लाह की राह में खैरात करने पर भी ये लोग कुछ न कुछ कैब लगा, इनके मोहरणों से जब मुसलमान गुजरते तो जानबूझ के ऐसा करते कि गोया मुसलमान पर यह हमला करना चाहते। इस तरह इनकी बातिनी शरारतें कुरान करीम ने पांचवें पारे में सूरह मुनाफिकून में और आज की इस सूरत के अंदर सूरह तौबा के अंदर 55 इनकी बुराइयों को अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाया, बार बार झूठी कस्में खाना यहलिफून बिल्लाह अल्लाह की कस्में खाना, कसम वही आदमी खाता है। तो अरबी जबान में अब मुनाफिक किसको कहा गया, असल ये लुगवी एतबार से डिक्शनरी के एतबार से अरबी जबान में नापका एक जानवर का नाम, ये एक छोटा सा जानवर है, ये दो बिल और दो सुराख रखता है, इसके घर के दो सुराख होते हैं, इधर से आप मानने जाओ तो दूसरे सुराख से निकलता है और उधर मानने जाओ तो इधर निकलता है। मुनाफिक इनके यही करते हैं, जबान से तो अपने आप को मुसलमान बतलाए मुसलमानों के पास जाए, और जब मुनाफिक जब मुश्रिकीन के पास जाए तो उनके पास जाकर ये कहे कि हम तुम्हारे ही। अल्लाह पाक ने फरमाया अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, ये अपने आप को इस्लाह करने वाले बतलाते हैं लेकिन यही सबसे बड़े फसादी है। ये मुनाफिकीन कुरान करीम ने मदीना मुनव्वरा में सहाबा को रात दिन अपने साथ इनसे पाला पड़ता था, लिबास दिए फिर रिश्तेदार, कुछ मुनाफिकीन औस में से कुछ खजरत में से, आज ही की तरावी में अल्लाह पाक फरमाते हैं وَمِنْ مَنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ، اللہ پاک فرماتے ہیں اطراف کے جو قبیلے ہیں مدینہ منورہ کے اس میں بھی منافقین پائے جاتے ہیں، اور خود مدینہ منورہ میں وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مدینہ منورہ میں بھی اوس اور خزرج کے قبائل میں کچھ لوگ اس طرح کے پائے جاتے ہیں، انہوں نے ہر زمانے میں مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے، انہوں نے بھی حتیٰ کہ خود ایک مسجد بنائی، اللہ پاک نے آج کی تراویح میں اس کو ذکر فرمایا لمس دنوں مستثال التقوی،
एक तरफ कुबा की तकवा और परहेजगारी वाली मस्जिद जो मुसलमानों ने सबसे पहले बनाई, और एक उसी के सामने वल्लदीन तखदु मस्जिदन दीवारो वकुफरन वतफरीकन बैनल मुमिनीन, इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक के सफर में जा रहे थे जिहाद के लिए, ये लोग आए और उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल हमने एक मस्जिद बनाई है, मस्जिद नबी में आना दूर पड़ता है, कुबा भी पूरी हमसे दूर है, इसलिए हम चाहते हैं एक मस्जिद बनाएं और आपसे उसका इफ्तिताह करवाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये कहा कि अभी तो हम तबूक जा रहे हैं और वापसी के बाद देखेंगे। इसी सफर में अल्लाह पाक ने आयत नाज़िल फरमाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ला तकुम फीही अबदा, इनकी मस्जिद में हरगिज आप मत जाइए, और आप अगर जाना ही है तो लमस्जिदुन उस्सी सालत का हुआ, मस्जिद कुबा की मिंबर की जो दीवार है वहां पर यह आयत लिखी हुई है, लमस्जिदुन उस्सी सालत तक्वा मिन अव्वली यौमिन हक अन तकूम, कि ये कुबा की मस्जिद अल्लाह पाक यहाँ बड़ी फजीलत वाली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनीजर को तशरीफ ले जाते थे, इस आयत में अल्लाह पाक ने कुबा वालों की फजीलत बतलाई, और ये जो कुबा ही के करीब में इन्होंने मस्जिद बनाई थी, इस मस्जिद के मुताबिक आज भी सऊदी हुकूमत वहां कोड़ा करकर डाल दी, इन्होंने जो मस्जिद बनाई थी मुनाफिकीन ने कुबा की मस्जिद के थोड़े सामने ही आ गई। अल्लाह तबारक व तआला ने कुबा वालों की तारीफ फरमाई और मुनाफिकीन के मुताबिक कहा कि ये मस्जिद कैसी है, बुनियानहु अला सफा जुलूबिन हारिफ मनहार बिही बिनारी जहन्नम, मिसाल देकर समझाया कि दरिया के किनारे के ऊपर एक आदमी मकान बनाता है, बिल्कुल दरिया के किनारे पर पानी आएगा और पानी में मिट्टी बह जाएगी और ये उसका घर गिर जाएगा। मुनाफिकीन का ईमान भी जाहिर में ऐसा है, और ये जाहिर में जो कुछ कर रहे हैं ये हकीकत में अपने आप को बेवकूफ बना रहे हैं, ये समझ रहे हैं कि हम मुसलमानों को बेवकूफ बना रहे हैं, लेकिन हकीकत में अपने आप को ही बेवकूफ बना रहे हैं और खुद ईमान से महरूम हो रहे हैं। दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह तबारक तआला ने इनके सिलसिले की और भी कई चीजों को जिक्र फरमाया, इन्होंने जो जो शरारतें की, हर वक्त ये चाहते थे मुसलमानों के ऊपर कोई मुसीबत आ जाए। जब गज़वे तबूक में तशरीफ ले गए, गज़वे अहज़ाब हुआ अंदर की लड़ाई, उस मौके पर भी आगे 21वें पारे में अल्लाह पाक की उस बोल को भी बोलते हैं, तो उस बोल को दिल से चाहते थे कि मुसलमानों पर ये लोग हमला करें, मुसलमानों को तबाह बर्बाद कर दिया जाए। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में तो ये निफाक था, इसको निफाक कहा जाता है, हमारे जमाने में उसको इल्हाद और जिंदगीयत कहा जाए। खैर, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का पूरा इशारा यह था कि अब मुसलमानों में गोया ये चीज नहीं पाई जाती है, अब बिल्कुल खुले ही कुफ्र वाले पाए जाते। लेकिन दोस्तों और बुजुर्गों, हम जिस जमाने में जिंदगी गुजारते हैं, यहाँ इस वक्त निफाक कसरत से पाया जाता है। मैं आपसे थोड़ा खुलकर बात करना चाहता हूँ, इस वक्त जो आईएसआईएस का नाम आ रहा है और ये मुसलमानों की एक तंजीम समझी जा रही है, हकीकत में ये यहूदियों की बनाई हुई एक तंजीम है और इसके जरिए मुसलमानों को नुकसान पहुंचा है। इसका पूरा लिटरेचर इंग्लिश जबान में, जिस मुल्क में और अरबों में जो ये आई है, अरबी जबान में इतना लिटरेचर नहीं है जितना इंग्लिश के अंदर है, ये कहीं और से अपडेट हो रहा है। और ये समझिए, इब्तिदा में इसका नाम आया था शाम में, इस वक्त की जो हुकूमत है वहां की, उस हुकूमत के खिलाफ लोगों ने जो इंकलाब बर्पा करने की कोशिश की थी उस मौके पर। अब आप देखिए कि जब से आईएसआईएस आया, शाम के हालात बिगड़ दिए गए, लोगों पर जुल्म और ज्यादती, अगर ये मजलूम मुसलमानों की मदद के लिए खड़ी हुई होती तो ऐसा हाल न होता वहां के मुसलमानों का, तो इस वक्त इसलिए ये एक किस्म की यहूदियों ही की तरफ से बगदादी और न मालूम क्या क्या नाम, ये मुझे आपको इसलिए खास कहना पड़ रहा है कि गुज़िश्ता दो दिनों से श्रीलंका में फिर मसला खड़ा हुआ और वहां ये आईएसआईएस ही का नाम आ रहा है, और ये शरारत ये करते हैं कि जानबूझ के अपनी तरफ से ऐसा, ये कोई मुसलमान नहीं होते, नाम इनके मुसलमानों के होते हैं। एक मुसलमान ये बेवकूफी करेगा कि जब ईसाइयों के चर्च के ऊपर हमले और वहां हुतनों पर हमले हुए, पूरा मुल्क हंगामी और वहां कतोकती इमरजेंसी के हालात से गुजर रहा है, उस मौके पर मुसलमान ये नहीं कर भेजेगा कि तुम आज हंसो का हम तुम पर, और इस तरह मुसलमानों के नाम से ये चीजें फैलाई जा रही, और फिर उसके बाद तक मुसलमानों पर जुल्म और ज्यादती हुई, मस्जिदों पर हमले हुए, ये एक जगह नहीं सब जगह पर जहां भी हो रहा है। क्या बात थी, एक साहब अभी चार महीने पहले दावत तकलीफ से श्रीलंका जाकर आए और वो खुद बड़े ताजिर है, उन्होंने खुद मुझे सुनाया कि वहां के हालात जब हम गए तो इतने शानदार है कि वहां कोई किसी किस्म का झगड़ा और इख्तलाफ नाम की कोई चीज नहीं, और अल्लाह पाक की तरफ से इजाजत और मईशत इकोनॉमिक पर मुसलमानों का एक बहुत बड़ा हॉल है, हमारी मेहमान बिरादरी वहां रहती है और इजाजत के अंदर इनका बहुत बड़ा, बड़े बड़े जो बाजार और मार्केट है मुसलमानों की, वो हॉल मुसलमानों ही के, एक तरफ दुनियावी एतबार से भी अल्लाह पाक ने एक खुशहाल बनाया है,
और दूसरी तरफ दीन का काम भी बहुत तेजी से वहां चल रहा है। यहूदी लॉबी और अमरीकन लॉबी जो पूरी दुनिया में मुसलमानों के हालात पर नजर रखती है, तो अब इन्होंने पहले से एक प्लान बनाया। दूसरी बात यह हुई कि वहां भी न्यूजीलैंड में भी इन्होंने ही ये कारनामा अंजाम दिया, वो तो बिल्कुल साफ पर आ गए, लेकिन जिसने किया वो बेचारा आलेकार है। असल करने वाली टीम दूसरी हुई। वहां न्यूजीलैंड में भी इसीलिए करवाया गया कि मुसलमान कसरत से वहां जा रहे और वहां भी चैन और सुकून से लोग रह रहे। अब इसके बाद टारगेट बनाया श्रीलंका। आज से 5 साल पहले एक सरकारी ऑफिसर ने हमें कहलवाया, गैर मुस्लिम थे, उन्होंने ये कहलवाया कि इस वक्त आईएसआईएस के नाम से हिंदुस्तान में भी एक तहरीक शुरू हो रही है और इसमें पढ़े लिखे बिल्कुल टॉप लेवल के जो मुसलमान नौजवान होते हैं, जो नैप पर रहते हैं, जो इंजीनियरिंग में होते हैं, मेडिकल लाइन में होते हैं, अच्छी चीजों के अंदर होते हैं, टॉप लेवल के जो मुसलमान नौजवान, उनको फंसाने की कोशिश होती है। ये बहुत बड़ी इंटरनेशनल साजिश होती है। हमारे मुसलमान नौजवान उसको जानते नहीं है या बेचारे बह जाते हैं पढ़ते पढ़ते और फिर उसके बाद कभी कभार इस तरह की हरकत में वो शरीक हो जाते हैं, या तो होता ही नहीं, गलत तरीके से उसका नाम आ जाता है, या कभी कभार कुछ कुछ चीजों के अंदर, जैसे श्रीलंका में हुआ, कुछ कुछ चीजों के अंदर एक तरफ इनको पकड़ा गया और दूसरी तरफ आईएसआई ने 2 दिन के बाद ऐलान किया। ये पॉलिसी होती है और इस तरह मुसलमानों को फंसाना, मुसलमानों को नुकसान में रखना, ये तकदीर एतबार से अल्लाह पाक की तरफ से फैसले है। लेकिन असबाब के दर्जे में मुनाफिकीन की इन बोलों को कुरान ने क्यों किया? सहाबा को बचाने ही के लिए तो किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ाया कि आप इनकी मस्जिद का हरगिज दाखिल ना हो, अल्लाह के नबी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुनाफिकीन ने कितना सताया, किस किस तरीके से परेशान किया। आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा का वाक्य जो पेश आया, इसके पीछे कौन था? वल्लज़ी तवल्ला किब्रहु मिन्हुम लहु अज़ाबुन अज़ीम, अल्लाह पाक ने इसी अब्दुल्ला की तरफ इशारा किया। तो ये अब्दुल्ला नाम उस जमाने में अरबों में मुसलमानों का भी होता था, गैर मुस्लिमीन का भी होता था। खुद ये अब्दुल्ला इब्न उबै उसके बेटे सहाबी है पक्के, उनका नाम भी अब्दुल्ला है, बाप का नाम लेकिन बाप नाम भी। कल तरावी में आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जनाजे की नमाज पढ़ाने के लिए कहा गया, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अर्ज किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक ने आपको फरमाया इस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम, कि आप चाहे इनके लिए इस्तग़फार करें चाहे न करें, अल्लाह पाक इनकी बख्शिश करने वाले नहीं। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर से फरमाया कि उमर, अल्लाह पाक ने मुझे ये फरमाया है कि चाहे आप इस्तग़फार करो या न करो, मुझे इख्तियार दिया है, अल्लाह पाक अगर मुझे रोक देते तब तो मैं जरूर रुकता, लेकिन इख्तियार दिया है, शायद अल्लाह तआला उसको माफ कर दे, उसकी बख्शिश हो जाए। इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाजे की नमाज पढ़ाई, अल्लाह पाक की तरफ से फिर हुक्म आ गया, वला तुसल्ली अला अहदिन मिनहुम मात अबदन वला तक्म अला कब्र, अब के बाद आपको किसी मुनाफिक के जनाजे की नमाज नहीं पढ़ानी। तो कुरान करीम मुनाफिकीन की इन चालों को बतला रहा है, इस सूरत में ही 55 जगह पर और दूसरी सूरतों में अलग अलग, इससे मुसलमानों को मुतवज्जे किया कि ये जो हमारे आस्तीन होते हैं, आस्तीन के साथ होते हैं, जाहिर में नाम के मुसलमान अपने आप को बदला है, हमारे पास आकर या नैन के ऊपर मुसलमानों को एक जज्बात को बढ़ता है और हमारा नौजवान उसकी तह में बह जाए और फिर उसके बाद जितने भी नुकसान हो, ये इस तरह की एक पॉलिसी इंटरनेशनल चल रही है। कोई मुसलमान कोई जिहाद नहीं हो रहा है, मुसलमान बेचारे इतने परेशान है, इतने मकरूब है कि इनके पास न इस किस्म के आलात और हथियार आ सकते हैं, न इस्लाम उसकी इजाजत देता है। बेकसूरों को मारने की बात इस्लाम में है ही नहीं, पुराने करीम ने साफ फरमा दिया, बल्कि चर्च पर और इबादत गाहों पर हमला करना तो किसी तरह इस्लाम में जायज नहीं है। पुराने करीम ने खुद जहां जिहाद की वजूहात जिक्र फरमाई, अल्लाह पाक वहां ये फरमाते हैं वलौला रसूलुल्लाहि इन्ना सबअहुम बिबादि लहुद्दिमत सवामी वबियहुम वसलवातुहुम वमसाजिद, कि अल्लाह पाक ने जिहाद इसलिए मशरू किया ताकि यहूदियों की इबादत का, सबसे पहले जो कुरान ने जिक्र किया सवामी, ये यहूदियों की इबादत का वो कहा जाता है, मजहबी इबादत गाहें बाकी रहे, इसीलिए अल्लाह पाक ने जिहाद का हुक्म फरमाया और उसमें सिर्फ मस्जिद नहीं फरमाई कुरान ने, इन सारी इबादत गाहों का अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाया, ये इस बात की दलील है। और कुरान ने खुद फरमाया वला तसुब्बुल लदीन यदउन मिन दुनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवत बिगैर, कि तुम किसी गैर मुस्लिम के माबूद को बुरा भला मत कहो। हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फरमाया तुम अपने माँ बाप को गाली मत दो। सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन ऐसा बेवकूफ होगा कि अपने माँ बाप को गाली, अगर सब हो रही हो भी लेकिन आप मदद नहीं होती। तो सहाबा ने अर्ज किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम किसी के माँ बाप को गाली दोगे तो वो तुम्हारे माँ बाप को गाली देगा।
तो तुम जरिया बने अपने माँ बाप को गाली दे। किस तरीके से इस आयत में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वला तसुब्बुल लदीन यदउना मिन दूनी अल्लाह, जो लोग अल्लाह के अलावा गैरों की इबादत करते हैं उनको गाली और बुरा भला बने। अब बात कही जाए कि अल्लाह एक ही है, आपकी मजहबी सहीफों में भी लिखा हुआ है, आपके वेदों में भी लिखा हुआ है, इस तरीके से अच्छे अंदाज में और अपनी दलीलों से समझाया जाए, जैसे कुरान ने समझाया बिल्कुल नेचरी दलीलों के जरिए रात की, बुरा भला कहने से इसलिए मना किया आगे अल्लाह पाक ने कुछ जिक्र भी फरमाया, हो सकता है कि वो अल्लाह को गाली दी और तुम जरिया बने इसलिए कि तुमने उनके बुतों को गाली दी, तो उन्होंने अल्लाह पाक को गाली दी। ये कुरान करीम की तारीफ है। इसलिए आगे जो सूरत आ रही है सूरह हूद, उसमें भी तीन चीजें अल्लाह तबारक तआला ने फरमाई, बस तकिन कमा उमिर, पहले तो इस्तेकामत दीन पर मजबूती से जगी और आगे उसके बाद फरमाया वला तरकनु इलल लदीन ज़लमु फतमस्सकुमुन्नार, शिद्दत से भी मना किया और उनकी तरफ झुक जाने से भी मना फरमाया। इस पर आगे गुफ्तगू होगी। बीच में दूसरी सूरत हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम से अल्लाह तबारक तआला ने पूरी सूरत जिक्र फरमाई। इस सूरत में अल्लाह तबारक तआला ने इब्तिदा ही फरमाई तिल्क आयातुल किताबिल हकीम, ये हिकमत वाली किताब की आयत है, यानी ऐसी जात की तरफ से ये कुरान नाज़िल हुआ है जो बड़ा हिकमत वाला है। और फौरन उसके बाद मुशरिकीन, चूंकि ये सूरत मक्की है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, हजरत हूद अलैहिस्सलाम और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ये तीनों सूरतें मक्का मुकर्रमा में नाज़िल हुई और उन हालात में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को इंतहाई सख्ती और परेशानी, गोया ये तीनों सूरतें आज के मुसलमानों के हक में भी जो हिंदुस्तान में हालात या इंटर जिसमें जो हालात बन रहे हैं, इन हालात में ये तीन सूरतें हमें जिस बात का सबक देती है उसमें ये पहली सूरत सूरह यूनुस का पूरा खुलासा यह है कि अल्लाह पाक का ये भेजा हुआ दीन सच्चा है। ये पूरी कायनात का निजाम जो अल्लाह पाक ने चलाया है युदब्बिरुल अम्र, ये मामलात की तदबीर उसी के हाथ में, कायनात के जर्रे जर्रे पर उसकी हुकूमत है, उसके अलावा और किसी की नहीं। वो इख्तियार देते हैं दुनिया में लोगों को और बंदे ये समझ रहे हैं, फिरौन को 400 साल तक मोहलत दी और वो ये समझा कि मैं ही रब्बुकुमुल आला, लेकिन अल्लाह पाक ने ऐसा तबाह बर्बाद कर दिया कि कुरान करीम ने उसके सारे मनाज़िर को पेश किया। ये गोया सूरह यूनुस हमें ये बतलाती है बार बार इस सूरत के अंदर लफ्ज़ हक, हक का माना एक तो सही और सच्चा हो और हक का माना अल्लाह पाक का ये पूरा जो निजाम है ये नऊज़ बिल्ला बेकार नहीं है, जिसे अल्लाह पाक ने कई आयतों में फरमाया कि हमने ये दुनिया का पूरा निजाम आसमान और जमीन का अवसर बेकार पैदा नहीं किया है, इसके पीछे बड़ी हिकमतें हैं, इसके पीछे हमारी बड़ी तदबीर है और हमारी तकदीर भी उसके पीछे है, ये पूरा निजाम तकदीर इलाहिया से हो रहा है। इसलिए रात दिन इंसान देख रहा है, प्लान बनते हैं और टूटते हैं, कभी अचानक अल्लाह पाक की तरफ से मदद आ जाती है। तो अल्लाह तबारक तआला ने सूरह कहफ में तीन वाकियात जो जिक्र फरमाए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खदीजा के सफर के अंदर जो तीन वाकये पेश आए, उसमें यही हुआ कि एक चीज का जाहिर कुछ था, मूसा अलैहिस्सलाम ने इश्काल किया और बस्ती में सफर कर रहे थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम, और बस्ती वाले ने पैसे नहीं लिए, पहचान वाला था हजरत खदीजा से, दरिया किनारे पर पहुंचने से पहले पहले हजरत खदीजा ने उस कश्ती के दो तीन पत्ते और दो तीन पाती उसके आपने निकाल और कश्ती को ऐब वाला कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि इन्होंने हमारे साथ इतना इकराम किया और इनकी कश्ती को हजरत खदीजा ने तोड़ दिया। अल्लाह पाक ने आगे जवाब दिया हम सफीन तो पकाने की मसाकिन, ये तीन वाकियात हमें ये बतलाते हैं कि कायनात के जो निजाम जाहिर में हम देख रहे हैं वो कुछ और होता है और अल्लाह पाक की तदबीर उसमें जो काम करती है वो हमें जल्दी से समझ में नहीं आती है, वो अहकमुल हाकिमीन ही की तदबीर है। इसलिए इस अहकमुल हाकिमीन पर पूरा ईमान हो, तवक्कुल और एतमाद और भरोसा इस पर पूरा हो। इसीलिए आज की सूरत में सूरह अगली जो सूरत आ रही है इसमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम के किस्से में यही तवक्कुल और एतमाद को जिक्र किया जा रहा है, बल्कि इसी सूरत में सूरह यूनुस में आगे हजरत बतलू अलैहिम नबा नूह हजरत नूह अलैहिस्सलाम उसके बाद ये कहते हैं इनकान कबूर अलैकुम मकाम, कि अगर तुमको मेरी दावत पसंदीदा नहीं है तुम सब के सब जमा हो जाओ, बहुत बिलू कई रखो तुम सब मेरे मुकाबले में हो। ये नबी का तवक्कुल क्यों है, इसलिए कि नबी जानते हैं कि अल्लाह ने जो दीन भेजा है वो दीन हक और यकीन। इसलिए अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को अपनी तालीमात के ऊपर सबसे ज्यादा यकीन था, इसीलिए सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम
और बनी इसराइल फिरौन से भागे, दरिया किनारे पर पहुंचे और वहां पीछे फिरौन का लश्कर है और आगे समंदर है। मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने कहा मलम्मा तरा जमान पाल अस्हाब मूसा इन्ना लकुदरक, ये मूसा हम तो पकड़े गए, इन्ना लकुदरक, अरबी जबान ग्रामर के हिसाब से बहुत ताकीद से इन्होंने कहा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके जवाब में इतनी ही ताकीद से फरमाया कल्ला इन्ना मई रब्बी सयहदी, हरगिज नहीं, मेरे साथ मेरा रब है, इन्ना मई रब्बी, वो मुझे जरूर बचाएगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में है, दुश्मन बिल्कुल गार के किनारे पर आ गए हिजरत के मौके पर। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर दुश्मन नीचे से जान ले हमें तो हम पकड़े जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर उन दोनों का हाल क्या होगा जिनके जिनके साथ तीसरा इनका होगा। उसी को कुरान करीम ने फरमाया इन यकूलु लिसाहिबिहि ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, कि आपने अपने गार के साथी से इहमा बिल गार इन यकूलु लिसाहिबिहि ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। सूरह यूनुस मुसलमानों को यह बतला दी है और पूरी इंसानियत को बतला दी है कि ये पूरा निजाम कायनात को जो चलाया जा रहा है नऊज़ु बिल्लाह बच्चों का खेल नहीं, ये अल्लाह पाक ने एक बहुत अजीम मकसद के मातहत आसमान और जमीन को पैदा फरमाया है, इंसान को इन मखलूकात में मुकल्लब बनाया, जिन्नात को मुकल्लब बनाया, इसके पीछे भी अल्लाह पाक की बहुत बड़ी तदबीर और हिकमत, जो खुदा इतने बड़े आसमान और जमीन के निजाम को तदबीर से चला रहा हो वो खुदा हजरत इंसान को पैदा करके बेमकसद पैदा करे हरगिज नहीं चाहिए। इसीलिए इस सूरत में पहले ही फरमा दिया अकान अली नाज अजबन अनऊहैना इला रजुलिन मिनहुम, इनको ताज्जुब ये हो रहा था कि एक आदमी हम में से उसी को नबी बनाया जाए। उसका जवाब अल्लाह तबारक तआला ने दिया कि अल्लाह ही जानते हैं किसको रसूल बनाना, रिसालत अल्लाह अअलम हैसु यजअलु रिसालत, ये अल्लाह पाक की हिकमत और तदबीर से है, उसने जिन लोगों के मुतालिक देखा कि इनको नबूवत के लायक समझा अल्लाह पाक ने इनको नबूवत से सरफराज किया। और उसमें भी आगे एक आयत और भी आ रही है, ये लोग कह रहे हैं कि अगर अल्लाह पाक को रिसालत देने की तो बल यदई अजीम, मक्का और ताइफ के सरदारों में से किसी को अल्लाह पाक नऊज़ु बिल्लाह नबी और रसूल बना दे, अरब के एक यतीम बच्चे को उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नबूवत मिली। उसका जवाब अल्लाह पाक ने उन आयतों में भी दिया, इन आयात में भी अल्लाह पाक किसी भी तरफ इशारा मक्का वालों को कर रहे हैं। इसीलिए इसके जवाब में अल्लाह पाक ने क्या फरमाया इन्ना रब्बकुम अल्लाहु अल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ध फी सित्तति अय्यामिन, तुम्हारे परवरदिगार ने छह दिन के अंदर आसमान और जमीन के निजाम को बनाया, वो चाहता तो कलम फिट बिल बसर पलक झपकने में पूरे आसमान और जमीन के निजाम को बना दे, लेकिन अल्लाह पाक ने छह दिन में इसको तामील किया, छह दिन में उसको मुकम्मल किया। सूरह हामीम सजदा में अल्लाह पाक ने उसको पूरा जिक्र किया कि दो दिन में हमें ये बनाया, दो दिन के बाद हमने दो दिन में और दूसरी ये चीजें बनाई और इस तरीके से छह दिन में ये पूरा निजाम हमने मुकम्मल किया। और फिर उसके बाद वमा मस्सना मिन लुगूब, अल्लाह पाक फरमाते हैं हमें कोई थकावट नहीं, किस जगह पर भी अल्लाह पाक फरमाते हैं तुम मस्तवा अलल अर्श, अर्श इलाही पर फिर अल्लाह तबारक तआला मुतमक्किन हुए युदब्बिरुल अम्र। यहां ये जुमला कुरान ने फरमाया कि जो खुदा इतने बड़े आसमान और जमीन के निजाम को अर्श इलाही के निजाम को बनाने वाला और युदब्बिरुल अम्र, सिर्फ बना के नऊज़ु बिल्लाह अलग नहीं हो गए, जैसे हमारे इस मुल्क में रहने वाले बेचारे बहुत सारे ये समझते हैं कि भगवान ने या परमेश्वर ने ये चीजें बना ली और बनाने के बाद वो तो आराम कर रहे हैं, फुलाने को दे दिया, फुलाने को दे दिया, लक्ष्मी के लिए फुलाने को कर लिया, मुसीबत और परेशानी के लिए फुलाने को शिव को कर दिया, इस तरीके से जो अलग अलग नाम के लिए सरस्वती देवी को दे दिया, ये जो चीजें हैं अल्लाह पाक ने पूरे के पूरे इख्तियार अपने कब्जे में रखे, कायनात की किसी मखलूक को ये ताकत उसने नहीं दी है, असबाब के दर्जे में कुछ चीजें दी है लेकिन खुदाइयत तो उसी की है और उसके अलावा किसी की खुदाइयत चल नहीं सकती। मा मिन शफीइन इल्ला मिन बादी इज़्निही, कोई वहां सिफारिशी नहीं होगा जब तक अल्लाह पाक की इजाजत नहीं होगी। आगे भी फरमाया इलैही मर्जिउकुम जमीअ वअदल्लाहि हक़्क़ा, अल्लाह का ये वादा सच्चा है, अल्लाह के पास एक दिन हाजिर होना है, तो रिसालत को भी जिक्र किया और इसके साथ साथ मरने के बाद की आखिरत की जिंदगी को भी इस सूरत में अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाया। फिर आगे फरमाया हुवल्लज़ी जअल शम्स ज़ियाउन वल क़मर नूरन, जिसने सूरज को भी रोशन बनाया, चांद को भी नूर वाला बनाया, वक़द्दरहु मनाज़िल, सूरज की मंजिलें भी अलग, चांद की मंजिलें भी अलग, चांद की तो हम देख रहे हैं, सूरज भी कभी गर्मी में है, कभी सर्दी में, कभी इधर से गुरु, कभी इधर से गुरु, कभी गुरु उधर हो रहा है, इधर हो रहा है, और फिर कैसे आ रहा है, कैसे जा रहा है, चांद
इधर नजर आ रहा है पंद्रह दिनों की, उसके बाद उधर नजर आ रहा है। इन सब की अपनी अपनी एक मिकदार और एक रफ्तार है। सर्रा बराबर लशम स्वयं बनी रहा अंतुल कमर वल न सूरज अपनी रफ्तार से सर्रा बराबर इधर उधर हो सकता है, न चांद अपनी रफ्तार से इधर उधर हो रहा है, न कोई एक दूसरे पर गालिब आ सकता है कि रात हो और दिन आ जाए, दिन हो और रात आ जाए, ऐसा भी नहीं। ये अल्लाह पाक अदारी का तकदीर अल अजीज अल अलीम, ऐसी रात का अंदाजा है जो तकदीर अल अजीज जबरदस्त है और अलीम भी है। जबरदस्ती किसी के पास कुव्वत हो लेकिन इल्म न हो, अल्लाह पाक ने अपनी दोनों सिफात को जिक्र किया। अल अजीज भी है कि कोई उसको रोक नहीं सकता, अल अलीम भी है कि जो कुछ करेगा अपने इल्म से करेगा और इल्म उसका नाम है। भला जो कहीं कई में नहीं है मखलूक कोई उसके इल्म का इफादा नहीं कर सकती, अल्लाह ही का इल्म सब कुछ है। अल्लाह पाक या बलून मुहीत, अल्लाह पाक फरमाते तुम जो कुछ करते हो अल्लाह पाक उसका इफादा करने वाले। इसीलिए साइंसदानों ने यह लिखा है अल्लाह पाक ने सूरज का निजाम, यहां से 9,30,00,000 मील की दूरी पर सूरज है। ये कहते हैं कि अगर इससे आधा नीचे आ जाए तो ये कागज जलने लगे। सूरज अभी से इतना जला रहा है तो अगर आधा नीचे आ जाए तो ये हाल है, और जितना है इससे ऊपर चला जाए, 9,00,00,000 से ऊपर आधा चला जाए तो ये पूरी हुए जमीन ठंडक वाली हो जाए। और इस ठंडी के अंदर क्या होगा, खेती बाड़ी उग नहीं सकती, या उगे तो फिर उसके बाद ठंडक में जल जाए। अल्लाह पाक ने ये तकदीर अल अजीज अल अलीम है इस अंदाज से बनाया है। ये तो बहुत बड़ी मखलूकात का हाल है। हजरत इंसान जिसको अल्लाह पाक ने बनाया, हमारी आंख को देख ली, हजारों और लाखों चीजें देखती है लेकिन कभी उसका कैमरा खत्म नहीं हुआ, कभी उसके अंदर कोई मिसिंग की जरूरत नहीं। ये सब अल्लाह तबारक तआला का निजाम है। लाइट रिसेप्टर्स आंखों में कैसे रखें, एक चीज एक मरतबा आपने देख ली फिर वो वहां से हिस्से मुश्तरक के अंदर एक जगह है दिमाग ही में, अल्लाह पाक ने उसको जखीरा बनाया जनरल पोस्ट की तरह, वहां चली गई। 30 साल 40 साल के बाद एक आदमी आपके सामने आता है, आप उसको देखते हैं, पहले मरहले में दिमाग में एकदम आप नहीं पहचानते ये क्या हो रहा है, आंखें नहीं पहचान रही। तो अब क्या होता है, फौरन दिमाग में आंख इस तस्वीर को भेज रही है कि मैंने ऐसी तस्वीर देखी है। दिमाग उस तस्वीर को उस खाने में से निकालता है सेकंडों के हिस्से में और फिर इंसान कह देता है हाँ पहचान लिया। ये क्या हो रहा है, 2 मिनट 1 मिनट के अंदर ये सारी चीजें अल्लाह पाक ने इतना इंसान बनाया, इतने छोटे से दिमाग के अंदर हजारों और लाखों तस्वीरें जा रही है, हर किस्म का इल्म जा रहा है, कान के जरिए जा रहा है, हाथ के जरिए इल्म जा रहा है, ये सारे उलूम जा रहे हैं और अंदर महफूज हो रहे हैं। और फिर अंदर के अलग अलग सेक्टर है, अल्लाह पाक उसको अतीब गरीब अंदाज में बनाया, इतना छोटा दिमाग और इसके अंदर हजारों और लाखों किस्म के उलूम फैले हुए हैं। अल्लाह पाक ने यह इंसानी दिमाग के अंदर चीजों में तो है ही लेकिन वो इंसान के कंट्रोल में चीज होती है, और इसी तरह मेमोरी कार्ड ये तो इंसान के कंट्रोल में, लेकिन ये हजरत इंसान का दिमाग मामूली सी रद जरा भी दब गई, बड़े से बड़ा तंदुरुस्त आदमी कमजोर पर कोमा में चला जाता है, एक मामूली सी रद दब जाती है। इंसान की ताकत और कुदरत क्या है, बड़े से बड़ा इंसान समझदार है, अकलमंद है, साइंटिस्ट है, लेकिन दिमाग में जरा गड़बड़ हो गई, हेल्प हेल्प बकना शुरू कर दे, पागल हो जाए, कोई दुनिया की ताकत उसको सही ला नहीं। अल्लाह पाक ये फरमाते हैं ये दारी का तकदीर अल अजीज अल अलीम, लेकिन क्या है, मा खलकल्लाहु दारिका इल्ला बिलहक, ये पूरे कायनात के निजाम को अल्लाह पाक ने जो बनाया है वो हक के साथ बनाया है। ये बार बार हक का लफ्ज इस सूरत के अंदर अल्लाह पाक ने 23 मरतबा जिक्र फरमाया है, इससे बतलाया कि तकदीर पर इंसान को राजी होना है। कायनात के जर्रे जर्रे पर अल्लाह ही की हुकूमत चलती है, असबाब के दर्जे में अल्लाह पाक किसी बंदे को या किसी हुकूमत को या किसी कुव्वत को थोड़ी सी ताकत दे दे, इंसान ये समझने लगे कि मैं ही सब कुछ ताकत वाला हूं। थोड़े साल पहले जब बुश ने ऐलान किया कि हम दुनिया के निजाम को चलाते हैं, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के जरिए इन्होंने इस तरह किया, कहां गए वो, पुरसान हाल नहीं, मीडिया में उनका नाम नहीं आ रहा। ये अल्लाह पाक का पूरा निजाम है, हजरत इंसान कितनी ही ऐन करे लेकिन फिरौन जैसी उसकी ऐन चलती नहीं है, अल्लाह पाक किसी न किसी दिन खत्म कर देते हैं। हजरत इंसान हर चीज में दूसरों का मुख्तार, ये किस अपनी ताकत के जरिए बदला है, अल्लाह पाक फरमाते हैं ये सब हमारी कुव्वत और हमारी ताकत के जरिए हो रहा है। खुद मुश्रिकीन भी कबूल कर रहे थे, मुश्रिकीन ने सवाल किया वयस्तम भी ऊना का अहक कुल हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रहे हैं कि ये जो निजाम और ये जो दीन लेकर आप आए, आपने जवाब में क्या फरमाया, कुल ई वरब्बी इन्नहू लहक, आप फरमा दीजिए कि मेरे रब की कसम ये बिल्कुल सच्चा है, ये अल्लाह पाक का निजाम है,
वमा अंतुम बिमुजिज़ीन, अल्लाह पाक के इस निजाम को तुम गर्दा बराबर इधर उधर नहीं कर सकते। इसके बाद फिर अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के किस्से को जिक्र किया, इसी में फिरौन के गर्क के वाकये को भी अल्लाह पाक ने जिक्र किया, और कौम यूनुस जिस सूरत का नाम यूनुस रखा गया, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम का भी अल्लाह पाक ने जिक्र फरमाया। इसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं, इससे पहले तो फिरौन को जो गर्क किया गया, फलियाजी का बिबद अली का, उस पूरे वाक्य को जिक्र किया। उसके बाद आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन्नल लदीन हक्कत अलैहिम कलिमत रब्बिका ला युमिनून, इन लोगों पर ये बात साबित हो गई कि ये ईमान नहीं लाएंगे, यानी नबियों ने दावत दी, लोगों ने मान लिया, अल्लाह ने इनको कबूल कर लिया, और जिनको बार बार समझाने के बावजूद जिन्होंने नहीं माना, अल्लाह पाक फरमाते हैं, वलव जाअतहुम कुल्लु आयतिन, हर निशान इनको बतला दी जाए तब भी ये मानने वाले नहीं है। फिर आगे मिसाल दी जा रही है, वलव ला कानत क़रियतुन आमनत फनफ़अहा ईमानुहा इल्ला क़ौम यूनुस, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा इस आयत की सूरत में जिक्र नहीं किया। तकदीर इलाहिया, हिकमत इलाहिया और मुदब्बिरुल अम्र, जो इस सूरत का सबसे बड़ा मज़मून है, उसकी बुनियाद पर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का सिर्फ एक मरतबा नाम आया, किस्सा दूसरी जगह पर है, और पूरी सूरत का नाम यूनुस रखा गया, जबकि दूसरी सूरतों में यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा पूरा मज़कूर है, लेकिन वहां सूरतों का नाम नहीं रखा गया। इसलिए कि यहाँ एक लतीफ इशारा बतलाना है कि जब अल्लाह पाक हिदायत देना चाहते हैं तो अल्लाह की नबी हिदायत की दावत देकर जा रहे हैं और वो दरिया किनारे पहुंच रहे हैं, और इधर अल्लाह तबारकुतआला की तरफ ये कौम मुतवज्जे होती है, यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम समझने लगी कि यूनुस अलैहिस्सलाम इस अज़ाब का वादा करके गए हैं, अब इसकी निशानियां जाहिर हो रही हैं, तो अल्लाह की तरफ रुजू किया, सच्ची और पक्की दिल से इन्होंने तौबा की, तो अल्लाह पाक ने इस अज़ाब की जो अलामतें आई थी, अज़ाब अभी नहीं आया, अल्लाह तबारकुतआला ने उस अज़ाब की अलामतों को और अज़ाब को इनसे हटा दिया। अब इसी के मुकाबले में फिरौन है, ये जब गर्क हो रहा है तो अल्लाह तबारकुतआला फरमाते हैं कि फिरौन ने कहा, हत्ता इला अदरकहुल गर्क और आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल व अना मिनल मुस्लिमीन, ये कह रहा है गर्क होते वक्त कि मैं बनी इसराइल जिस खुदा पर ईमान लाए उसी पर ईमान ला रहा और मैं अल्लाह का फरमाबरदार बनना चाह रहा हूं। लेकिन फिरौन ने कब कहा, अल्लाह पाक फरमाते हैं, अलआन वक़द असैत क़ब्ल वक़ुत मिनल मुस्लिमीन, अब तक तूने फसाद मचाया, हमारे नबी मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए पांच पांच अल्लाह पाक फरमाते हैं कि हमने तेरे ऊपर अलग अलग किस्म के अज़ाब तुम्हारे ऊपर भेजे, और उन सारे अज़ाबात के बावजूद कितनी निशानियां बतलाई, मूसा अलैहिस्सलाम हाथ मारते हैं और बगल में आपका हाथ कितना रोशन होता है, मूसा अलैहिस्सलाम हाथ में असा लेते हैं और यही असा अज़दहा बन जाता है, ये सब कुछ फिरौन ने अपनी आंखों से देखा। और फिर उसके बाद अरसलना अलैहिम तूफान वल जरार वल कुफ्फर, ये सारी अल्लाह पाक की तरफ से अज़ाब की शक्लें आई, मेंढक खाने के अंदर मेंढक, खाने में जू, खाने के अंदर खा रहे हैं और अचानक खाना खून बन जाए, तूफान अल्लाह पाक की तरफ से हमाये चलाए गए, अल जरा तितलियां घर के अंदर, तितलियां सोने में, तितलियां इस तरह पर हर जगह पर, अल्लाह पाक का यह अजाब आया अल्लाह पाक की तरफ से, ये सब परेशान हो गए। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ये सारी अलामतें देखने के बावजूद, ये सारे मौजज़ात के बावजूद फिरौन ईमान नहीं लाया, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि फिरौन को बहुत सारे मौके दिए गए फिर भी ईमान नहीं लाया, और कौम यूनुस को पहला मौका था, नबी तशरीफ ले गए और ये संभल गए। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि अगर कौम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत की तरफ हिदायत की राह को तलाश कर लेती तो हम कौमों पर अजाब नाज़िल न करते। ये गोया अल्लाह पाक की शफ़क़त और रहमत को बतलाना है कि हमारी कई सी शफ़क़तें हैं कि नबी की नाफरमानी की, नबी उनसे मायूस होकर चले गए, लेकिन जब वो अल्लाह के पास आ गए अलामतों को देखने से पहले ही, तो अल्लाह तबारकुतआला ने उनको कामयाब किया। इन आयात के जरिए अल्लाह पाक हमें यही बतलाते हैं कि अल्लाह पाक का ये दीन सच्चा है, अल्लाह पाक के दीन की ये दावत सच्ची है। इसीलिए सूरत के खत्म के ऊपर अल्लाह तबारकुतआला फरमाते हैं, या अय्युहन नास क़द जाअकुमुल हक़ु मिन रब्बिकुम, ए ईमान वालों, हक तुम्हारे रब की तरफ से आ गया। कोई भी सूरत का जो आखिरी हिस्सा होता है, ये पूरी सूरत का खुलासा और उम्मत के लिए सबक होता है। यहाँ भी अल्लाह पाक फरमाते हैं, वत्तबिक मा यूहा इलैक वस्बिर हत्ता यहकुम, ईमान वालों को भी और नबी को भी हुक्म दिया जा रहा है, सब्र से काम लिया जाए। दोस्त और बुजुर्गो, उम्मत मुहम्मदिया को भी जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, सब्र एक हथियार है, सब्र ये पीछे हटना नहीं। हम लोग ये समझते हैं कि सब्र का मतलब पीछे हटते और अपनी
کمزوری کا احساس، یہ کمزوری نہیں ہے. اللہ پاک نبیوں کو جب یہ چیز کی دعوت دیتے ہیں تو اللہ پاک اپنے معجزات کے ذریعے فرعون کو جیسے غرق کیا، پہلے دن بھی اللہ پاک غرق کر سکتے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کو یہ ساری تکالیف برداشت کروائے. ابو جہل ابو لہب کو اللہ پاک ایک ہی دھکیلے میں ختم کر دے، لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ اللہ پاک کا قدرتی نظام ہے، مدبر الامر کے ذریعے. وہ دنیا دار الامتحان ہے، اس دار الامتحان کے اندر امتحان دینا پڑتا ہے. اس لیے آیت کے عقیق میں مسلمانوں کو اشارہ کر دیا کہ اللہ کی نبی کی جو وحی ہے اس کی پیروی کیجیے، شریعت کو اور قرآن اور دین کو مانیے، اور دشمنوں کی طرف سے آنے والی تکالیف کے اوپر صبر سے کام. لیکن آنے والی صورت میں بتلا دیا کہ صبر تو ہے ہی، لیکن ایسا نہ ہو کہ مسلمان بے صبرا ہو کر دو کام کرے. دو چیزیں ہوتی ہیں، یا تو بے صبرا ہو کر آدمی انہیں کے دین میں چلا جائے، جیسے اس وقت بھی ہمارا بڑا لکھا طبقہ مسلمانوں کا، اس میں ایک ہلکا سا طبقہ 1% ایسا ہے جو دین اور اسلام سے الگ ہو کر ان کی باتوں میں باتیں پھیلا جائے. دیکھ رہے ہیں پاکستان سے بھی آگے گئے، ہندوستان میں بھی عارف محمد خان جیسے اور دوسرے بہت سارے ہیں جو کبھی دین پر شریعت پر اشکال اور اعتراض کرنے والے ہیں، یہ مغلوب ہو گئے. قرآن نے اس سے بھی منع فرمایا، اور بلا کر کروں اسی کو قرآن نے فرمایا، اور یہ بھی نہیں کہ شدت پہ آ جاؤ اور تم یہ شدت پسندی اور دہشت گردی آتنکواد، قرآن نے اس سے بھی منع فرمایا. وقت تقیم لیکن فرمایا استقامت کے ساتھ رہو، اپنے ایمان کے ساتھ رہو کہ اس ملک میں ہم ایمان کے ساتھ رہیں گے. ایک ایمان اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دیا ہے، ایک خالق اور مالک، ملک تو اسی خالق اور مالک کی ملکیت کا ایک حصہ ہے، اس لیے اصل عبادت تو اسی کی سب کو کرنا ہے، اور کسی وطن اور کسی زمان اور مکان میں رہنا یہ اس نے جہاں پیدا کیا وہاں ہم رہے، اس لیے پہلے تو اس کی ذات آئے گی، پھر اس کے بعد انسان کو جہاں زمان اور مکان میں ہے اس کا اعتبار. اس لیے آنے والی صورت میں سورہ ہود میں اللہ پاک نے یہ تین چیزیں بتلا کر ہمیں اشارہ کر دیا، اور یہ تین چیزیں بہت مشکل ہیں. اسی لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کے مال دوبارہ سفید ہو گئے. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہو، آپ نے فرمایا شیبت کی گردن و انسال، سورہ ہود اور اس کے جیسی صورتوں نے میرے بال سفید کر دیے. مفسرین فرماتے ہیں کہ آخر سورہ ہود میں وہ کون سی بات ہے، تلاش کر کے مفسرین نے اسی آیت کو ذکر کیا کہ چونکہ اس آیت میں اللہ پاک نے فرمایا وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، آپ دین پر جمے رہیے. یہ استقامت اور جمے رہنا یہ بہت مشکل ہے، حالات ناخوشگوار آتے ہیں. سرکاری آفسوں میں ملازمت کرنے والے ہمارے مسلمان بھائی، ان کو بڑی پریشانیاں آتی ہیں، کچھ نہ کچھ تانے سننے پڑتے ہیں آفسوں میں، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کوئی نہ کوئی بات، تجارت کرنے والوں کو تاجر لوگ آپس میں کبھی اس طرح کر لیتے ہیں، آپس میں جب ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، اور پھر مستقل اخبارات اور میڈیا کے ذریعے جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف باتیں کی جاتی ہے، یہ ساری قرآن نے پہلے سے فرما دیا ہے. اللہ پاک نے فرمایا لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، تمہاری جان میں اور تمہارے مال میں ضرور بھی ضرور ہم آزمائیں، لَتُبْلَوُنَّ ضرور بھی ضرور آزمائے جاؤ، فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اہل کتاب یہود اور نصارہ سے بھی اور مشرکین سے بھی، وَلَتَسْمَعُنَّ، تم ایسی باتیں سنو گے جن کو سننا تم نہیں چاہتے. لیکن اللہ پاک نے فرمایا، ایسے موقع پر نبیوں نے صبر فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ کی وجہ سے شامل حال ہوئی. اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے فرمایا وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اس سورت کے آخر میں فرمایا بہترین فیصلہ کرنے والا وہی ہے، وہی تمہارے حق میں اچھا فیصلہ کرے گا. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہی سنی باتوں پر اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.